आज हम बात करते हैं कि जॉइंट से आवाज क्यों आती है। कई बार हमारे पास पेशेंट्स आते हैं तो बोलते हैं कि जब भी मैं जॉइंट को मूवमेंट करता हूँ तो चट-चट की आवाज आती है। तो उसमें उनका डर रहता है कहीं ऐसा तो नहीं जो ये समस्या खड़ी हो रही है, ऑस्टियोआर्थराइटिस डेवलप हो रही है। तो उनको बताना चाहता हूँ कि जो जॉइंट होता है उसमें जॉइंट कैप्सूल होता है, उसी कैप्सूल के अंदर में जॉइंट फ्लूइड होता है, जो एक तरह से जॉइंट के लिए लुब्रिकेंट का काम करता है। जब भी हम मूवमेंट करते हैं तो उसमें एयर बबल डेवलप होते हैं। उन्हीं बबल के टूटने से ये आवाजें सुनाई देती हैं। कई बार क्या हुआ हम उंगली चटकाते हैं, उंगली चटकाने में क्या है जॉइंट कैप्सूल होता है उसके अंदर में बर्स डेवलप होता है, उन्हीं के फूटने से आवाज आती है। अगर आपको कोई दिक्कत नहीं है, इस तरह से आवाज आती है तो कोई घबराने की जरूरत नहीं है, नॉर्मल फिनोमेना है। लेकिन अगर कहीं दिक्कत आ रही है, आपको पेन हो रही है, रेस्ट्रिक्टेड मूवमेंट हो रहे हैं, स्वेलिंग आ रही है, तो ऐसे में आपको देखना है कि कहीं कार्टिलेज डैमेज हो रही है, इन्फ्लेमेशन है, मेनिस्कस टियर, लिगामेंटस टियर। अगर ऐसा है तो आप डॉक्टर से मिलें, कंसल्ट करें, उसके अकॉर्डिंग जांचें करवाएं और प्रॉपर इलाज लें।